नॉर्मली बाइक सर्विस हम घर पर कैसे कर सकते हैं। सुना दो लाडलो, क्या हालत हारे, सब मौज में बढ़िया। चलो आज एक नई वीडियो लेकर आए हैं आपके लिए। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये सर्विस हम घर पर कर रहे हैं, जो कि एक नॉर्मल सर्विस है। आप देखते रहिए कैसे करते हैं इसको, और आप भी इस तरह अपने पैसे बचा सकते हैं। और मैं दुकान से परचेज करके लेकर आया हूँ डब्बा ऑयल का, कैस्ट्रॉल का एक्टिव। हमारे को बस ओनली ऑयल के ही पैसे देने हैं, इससे ज़्यादा किसी के नहीं देने हैं। ये मुझे 900 ml का क्वांटिटी का डब्बा है ये ऑयल का, जो कि 100 cc की बाइक के लिए दी बेस्ट है। सबसे ज़्यादा यही यूज में आता है। ये अभी मैंने इसका ढक्कन खोला, और इस खोलने के बाद ही मैंने एक पाना चाहिए 16-17 का, आपने देखा। और एक चाहिए हमको, एक बैलास्ट चाहिए। बस हमें सर्विस में नॉर्मली 2 ही चीज़ की ज़रूरत है। सर्विस उसके लिए है जिसके पास पैसे कम हो और दुकान पे ना जाकर अपने घर पर ही कर सकते हैं। और अभी ये इंजन का नट खोला जा रहा है। आप ये ध्यान रखना, ये नट हमेशा ब्रेक की तरफ होता है, जहाँ पर सिलेंसर लगा हुआ है उस तरफ, न कि गियर वाली तरफ। अच्छे से ध्यान देकर खोलें, और इसको खोलने के बाद आप ऑयल को किसी डब्बे या किसी ट्रे बर्तन में डाल लें। ये घर पर बहुत इजीली यूज आ जाता है। कई बार चैन में डाल लो या किसी भी मशीनगिरी में डालने के लिए अच्छा होता है। एक सर्विस मैंने इससे पहले बाहर कराई थी, और ये मेरी दूसरी सर्विस है जो मैं घर पर कर रहा हूँ। इससे मुझे कोई दिक्कत नहीं है। आने वाली अगली सर्विस आप बाहर करा सकते हैं, जो कि आप मिनिमम 2000 से 2500 के बीच में कराएं किलोमीटर बाइक के लिए, और आपके लिए अच्छा रहता है। ये आप देख सकते हैं, मैंने ऑयल बिल्कुल ही निकाल लिया इसका। ये इसको बाइक को थोड़ा हिलाना पड़ता है, लेफ्ट और राइट में झुकाना पड़ेगा थोड़ा बहुत, जिससे कि थोड़ा बहुत जो ऑयल बचा हुआ है वो बाहर निकल आए। इससे और कुछ नहीं, बस अपने थोड़े से पैसे ही बचेंगे। महंगाई का टाइम है, आज के टाइम पर 1-1 रुपये की वैल्यू बहुत ही ज़्यादा है। जो मेहनत से कमाते हैं उनसे पूछो। और तो क्या, 100 रुपये बचाकर मिनिमम हम बाइक में तेल डलवा सकते हैं, जो कि हमारे कहीं ना कहीं एवरेज तो निकालेगी थोड़ी बहुत। अगर आप टाइम पे सर्विस कराओगे तो आपका ऑयल भी अच्छा निकलेगा और बाइक की कंडीशन भी सही रहेगी। और अभी ये नट हम दोबारा लगा रहे हैं इसके अंदर। इंजन वाले ऑयल वाले नट को लगाने के बाद अब गेज निकाल रहे हैं, जहाँ से ऑयल डलेगा बाइक में। ये हर बाइक में अलग अलग जगह पे होता है। स्प्लेंडर और हीरो की बाइकों में तकरीबन आपको ऊपर ही मिलेगा। अभी डाल रहे हैं ऑयल। ऑयल डालने के बाद आपको मिनिमम नहीं तो कम से कम बाइक स्टार्ट करके 2 मिनट छोड़ देनी है, जिससे कि इंजन में ऑयल अच्छी तरह ग्रो करने लगे। इस वीडियो को बनाने का मकसद और कुछ नहीं, बस यही था कि चाहे 2 रुपये ही बचे पर कुछ तो बचे। आप अपने घर पर एक बार सर्विस बाइक की ज़रूर करें, और इसके बाद बेनिफिट देखें क्या मिलते हैं। इसको टाइट करने के बाद बाइक स्टार्ट करके देखते हैं।